एक खूबसूरत सुबह नन्ही नूर अपने खिलौने भालुओं के साथ बाग में खेल रही थी। अचानक नाक में सनसनी हुई। आछू! नूर ने बगैर ढांपे छींक मारी और चमकती बूंदें हर तरफ बिखर गईं। ओह! वो बोली। अम्मी प्यार से आगे बढ़ी और दिखाया कि बाजों मोड़कर एक सुपर हीरो की तरह छींक कैसे छुपाते हैं। नूर ने दोबारा कोशिश की। आछू! अब कोई गंदगी नहीं हुई। खुश होकर नूर ने अपने भालुओं को भी यही हरकत सिखाई और वादा किया कि हर छींक और खांसी पर यूं ही सबको सेहतमंद रखेगी।